वेलकम बैक डियर स्टूडेंट्स। हमारा टाइपिंग टेस्ट जारी है। इस वक्त मैं स्टूडेंट को दावत दूंगा अवैस असगर वल्द असगर खान। अवैस आप रेडी हैं बेटा तो आ जाए। जी शाबाश, ठीक है। अवैस बेटा आपका भी पहला ही टेस्ट है। आपका स्कोर मैं एक नज़र देख लेता हूँ कहाँ से आपने स्टार्ट किया है। 48, वेरी गुड। 48 बल्कि 49, वेरी गुड। इसका मतलब है आप जो है वो ठीक है पहले से। बेटा एक क्वेश्चन भी मैंने आपसे पूछना है। आप मुझे बताएं कि पहला कंप्यूटर किस कंपनी ने इन्वेंट किया? IBM नामी कंपनी ने 1945 में इन्वेंट किया था। 1945। वेरी गुड, शाबाश। ठीक है बेटा, रेडी हैं तो फिर चले जाएं आप कंप्यूटर में, जो आपको कंप्यूटर मिलता है। जी फोकस करें जी। अवैस हमें टेस्ट देगा, पहला ही टेस्ट है। तो अभी देखते हैं पहले टेस्ट के अंदर। अभी जो पहला टेस्ट इन लोगों का होता है इन्हें जो है वो हफ्ता भर ही होता है हमारे पास। तो उसमें क्या स्कोर इनका बनता है ये देखते हैं। नंबर टेस्ट देना है। अगली दफा कोई बात नहीं। मेरे को कैमरा डर लगता भाई कुछ ना करें ਵੀਰੇ ਮੈਨੂੰ ਇੱਕ ਤਾਂ ਨਜ਼ਰ ਬੜੀ ਲੱਗਦੀ है सर जी। मैंने कितनी बड़ी क्या अपने कंप्यूटर में शाबाश शाबाश बेटा, आप बड़े जो है वो कॉन्फिडेंस के साथ लिख रहे हैं। प्रेशर में नहीं है तो ये बड़ी अच्छी बात है। ये तो खुशखबरी है हमारी। बड़ा प्रेशर चल रहा यार यही खत्म होगा, ये आपकी ट्रेनिंग है बेटा इन्हीं चीज़ों की। यस, क्या स्कोर रहा है जी मुझे भी बताएं। 44। अच्छा जी, 44 स्कोर रहा है। ठीक है बस जी, आ जाए, देख लिया स्कोर, मुझे बता दें। 44 स्कोर रहा है। मिस्टेक आपने कितनी की है? सर जी मैंने मिस्टेक की है 34। सारी करेक्ट की है? जी सर सभी करेक्ट। ठीक है। टाइम कितना स्पेंड किया है? 1 मिनट 34 सेकंड। 30 सेकंड सर जी। 1 मिनट 38 सेकंड के अंदर आपका वोट। ठीक है बेटा, नाटा बैड। ये जो है वो अच्छा स्कोर ही है। पहला स्कोर जिसको हम कहते हैं जबरदस्त है, कोई इसमें भी मुजाहिदा नहीं है। तो आस्ता आस्ता ही शाबाश, थैंक यू जी।